को अचीव करना बिल्कुल ईजी है। टोटल टीम 254 लोगों की बनाना कोई बड़ी बात नहीं, और आपके पास इनकम टोटल अगर करते हैं तो 4 करोड़ 22 लाख की इनकम तक आप पहुंच जाएंगे। कोई बड़ी बात नहीं ग्राफ को अचीव करना, बस आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि अपनी टीम को धीरे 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 ग्रो करना है। आप जिसको लगा रहे हैं, जिसको रेफर कर रहे हैं, उनको भी इस प्लान के बारे में समझाइए, चाहे तो ये वीडियो भेजिए ताकि उनको ये चीज समझ में आए कि जब तक उनको प्लान समझ में नहीं आएगा तो वो आगे काम नहीं करेंगे। दोस्तों 10 रुपए लगाना कोई बड़ी बात नहीं है, 10 रुपए कोई भी आता फिरता किसी को भी दान नहीं दे देता लोग 10 रुपए, तो 10 रुपए लगाना कोई बड़ी बात नहीं। बस स्टेप बाय स्टेप चलिए, अपने आगे 2 लोगों को रेफर करिए, उनको ये चाहे तो वीडियो शेयर कीजिए, और ताकि उनको समझ में आए प्लान का। जब उनके पास ये वीडियो जाएगी तो वो भी ये चीज समझेंगे और आगे इस प्लान को शेयर करेंगे, वीडियो को दिखाएंगे उनको और प्लान को समझाएंगे। और इस हिसाब से हमारा जो ग्राफ है चाहो तो एक महीने के अंदर अचीव हो सकता है। अगर हम चाहें तो 2 लोग, क्या हम एक दिन के अंदर या 2 दिन के अंदर 2 लोग नहीं लगा सकते? इस हिसाब से पहले लेवल के अगर हम 2 लोग 2 दिन के अंदर लगा लेते हैं तो 2 दिन के अंदर हमारा पहला लेवल कंप्लीट। इसी हिसाब से अगर हर कोई लोग 2 दिन में एक एक लेवल कंप्लीट करता है तो 7 लेवल कंप्लीट होते हैं, हमें 14 दिन लगेंगे। मैं मानता हूं 15 दिन, 1 महीना, लेकिन स्टेप बाय स्टेप करो, ये काम तो होगा ही होगा। और इसमें इनकम हो रही है, इसीलिए मैं आपको ये प्लान बता रहा हूं। मुझे पर्सनली काफी पसंद आया। 10-10 रुपए अमाउंट किसी को भी चलते फिरते ही बताओगे प्लान के बारे में, वीडियो को दिखाओगे, शेयर करोगे प्लान के बारे में, तो वो जरूर ज्वाइन करेगा और आपके साथ जरूर आएगा। तो 10 रुपए के प्लान को हमें धीरे धीरे आगे बढ़ा देना है, 2 से 4, 4 से 8। 254 लोगों की टीम है, कोई बड़ी टीम भी नहीं है। अगर इतने लोग आपके साथ आ गए तो इतनी इनकम करने के लिए कोई भी नहीं रोक सकता। दोस्तों बस यही कहूंगा, प्लान को शेयर कीजिए, इसको ज्वाइन कीजिए जितना जल्दी हो सकता है। कंपनी अभी रिसेंटली लॉन्च हुई है तो पूरा नेटवर्क आपके नीचे आ जाएगा, तो जितना जल्दी हो सके इस प्लान को ज्वाइन करिए। ज्वाइन करने के लिए नीचे मैंने कॉन्टैक्ट नंबर, व्हाट्सएप नंबर दे दिया, मुझसे बात कीजिए। मैं आपको एक एक चीज़, अगर कोई भी डाउट क्वेश्चन आता है तो मुझसे पूछिए, और इस प्लान को समझाइए। 10 रुपए लगा तो कोई भी देगा, लेकिन इस 10 रुपए से कैसे हमें 4 करोड़ तक पहुंचना है, वो चीज आपको जब तक ये वीडियो के थ्रू या अच्छे से आप खुद नहीं समझाएंगे जब तक ये नहीं हो पाएगा। तो बहुत ही यूनिक प्लान है, अभी बिना बताए ही बहुत अच्छे से फैल रहा है। बस मैं भी चाहता हूं कि आप इस प्लान का हिस्सा बने और इसमें जुड़े, हमारे साथ काम करें। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो के अंदर इतना ही। अगर कोई क्वेश्चन, कोई डाउट, अगर कुछ नहीं समझ में आया तो मेरे से कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए, मैं आपके एक एक क्वेश्चन का जवाब दूंगा। और वीडियो दोस्तों पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक करना, बहुत मेहनत बनती है वीडियो बनाने में, तो आपके लाइक करने से मैं अच्छा लगता है। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल